दोस्तों मैं इसे FM मोड पे लगा करके आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ कि अब हमारा ओके कंडीशन में है एम्पलीफायर। ठीक है, ये दोस्तों देखिए 8 seats of Uttar Pradesh, 6 seats of Madhya Pradesh, 5 seats each in Assam. ये दोस्तों देख सकते हो बिल्कुल ओके कंडीशन में चल रहा है। ठीक है ना, वॉल्यूम 3 कंट्रोल seats of वगैरह West सब हो रहा Bengal, है, 2 seats. बेस कम ज़्यादा टेबल वगैरह सब चीज़ कंट्रोल में है। ठीक है, तो दोस्तों यही इसमें प्रॉब्लम थी। दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं 3055 का हमारा एम्पलीफायर है। इसमें प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, एक तो इसकी आवाज़ फटी है। दोस्तों ये देखिए इसमें एक ट्रांसफार्मर डला हुआ है जिसके वायर बाहर से ही लगे हुए हैं। इसकी वजह से दोस्तों इसमें हमिंग भी आ रही है। ठीक है, और दोस्तों इसके जो ये वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह है ये अच्छे से काम नहीं कर रही है। मतलब कोई वॉल्यूम चल रहा है कोई नहीं चल रहा है, बेस का पता ही नहीं चल रहा है, कम ज़्यादा कर रहे हैं पता ही नहीं चलता, कम हो रही है नहीं हो रही। ठीक है, इसके रजिस्टेंस अब दोस्तों ये कुछ देखिए ट्रांजिस्टर के जो वायर हैं कुछ ढंग से अच्छे से लगे हुए नहीं है। और दोस्तों ये रजिस्टेंस देखिए एक रजिस्टेंस जली हुई भी है, तो ये सब इसमें प्रॉब्लम है। दोस्तों ये जो आप रजिस्टेंस देख रहे हैं दोस्तों रजिस्टेंस हिल भी रही है। इसकी वजह से इसमें क्या हो रहा है, एक साइड में दोस्तों हमारी आवाज़ भी फट रही है। दोस्तों देखिए कितनी रजिस्टेंस हिल रही है। ठीक है, तो हम सब चीज़ देखेंगे इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। और ये जो हमारे वॉल्यूम कंट्रोल पोटेंशियल मीटर है इन्हें भी चेंज करेंगे। ठीक है, क्योंकि इसमें पता नहीं चल रहा है कि हमारे अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं। ठीक है, ये नीचे वाला भी काम नहीं कर रहा है, ऊपर वाला भी नहीं। तो हम ऊपर डबल वाले पोटेंशियल मीटर लगा करके नीचे वाले जो वॉल्यूम कंट्रोल है इन्हें भी ऊपर वालों से ही कंट्रोल करेंगे। ठीक है ना, दोनों साइड को दोस्तों ऊपर ही करेंगे क्योंकि हम इसमें डबल वाले पोटेंशियल मीटर लगाने वाले हैं। ठीक है, तो इस तरह से कुछ इसके करेंगे। ये जो इसके वायर हैं ट्रांसफार्मर के इन्हें भी अंदर से लगाएंगे। ठीक है, ये जो हमारे टेप वेप वगैरह है इसे सब कुछ उठाएंगे क्योंकि इसमें दोस्तों हमिंग काफ़ी आ रही है। दोस्तों मैंने बोर्ड पहले ही खोल लिया था तो आपको पलट करके दिखाता हूँ इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, ये दोस्तों देखिए ये रजिस्टेंस कितनी हिल रही है। जब दोस्तों ये रजिस्टेंस हिलती है ना, इसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर हमारा एक स्पीकर का प्लस वाला वायर लगा हुआ होता है, उसकी वजह से अगर ये रजिस्टेंस आपकी हिलेगी तो हमारा जो स्पीकर है उसमें अच्छी आवाज़ नहीं आएगी, फटी हुई आवाज़ आएगी। ठीक है, ये दोस्तों देखिए मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा पास से। ये दोस्तों मैं रेजिस्टेंस को नीचे से हिला रहा हूँ तो ये दोस्तों आराम से हिल रही है। ठीक है ना, इस साइड से दोस्तों ये देखिए ये देखिए ये रेजिस्टेंस हिल रही है। ठीक है, आपको साफ साफ दिख जाएगा दोस्तों कितनी रेजिस्टेंस हिली है, जबकि ये हमारी हिलनी नहीं चाहिए। तो अगर दोस्तों ये हिलेगी हमारी तो ये हमारा स्पीकर में आवाज़ फटी हुई ज़रूर आएगी। तो दोस्तों एक साइड में तो ये प्रॉब्लम थी कि इसके स्पीकर की आवाज़ फटी हुई आ रही थी। ये दोस्तों देखिए इधर की भी साइड हिल रही है, मतलब दोनों लैग दोनों तरफा से हिल रही हैं। ठीक है, तो इन्हें हम सोल्ड करेंगे अच्छे से। ठीक है, और इधर की हमारी अच्छे से लगी हुई है, बाकी हम चेक कर लेंगे। अगर इधर की भी हमारी दिक्कत होगी तो इन्हें भी सोल्ड करके अच्छे से टाइट कर लेंगे। और एक ये रजिस्टेंस है दोस्तों ग्रीन वाली इसमें लगी हुई है, ये कुछ जल रही है। ठीक है ना, इसे भी देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो पहले हम इन्हें जो सब चीज़ हैं जो इसमें प्रॉब्लम है इन्हें सबको ठीक करते हैं। ये जो वायर हैं इन्हें काट करके जो टेप लगी हुई है इन्हें काट वाट कर अंदर से लगाएंगे, जो हमारे सप्लाई लगी हुई है। ठीक है, तो फटाफट से दोस्तों पहले हम इस काम को करते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आपसे मिल
जिसके आप देख रहे हो जो हमारा एम्पलीफायर था ये अब कंप्लीट हो चुका है। इसकी जो ये मतलब ग्रीन वाली रेजिस्टेंस थी एक तो ये थी, जो कि इसकी ये लैग आप देख सकते हो, ये लैग इसकी टूट रही थी, ठीक है ना, बस नाम चार को लग रही थी, ठीक है ना। तो ये हमने निकाल करके दूसरी लगा दी है, ठीक है। वाइट वाली मेरे पास नहीं थी, ठीक है। और अभी ये एकदम ओके कंडीशन में है। और दोस्तों इसके जो ये पोटेंशियल मीटर हैं ये ख़राब थे, पता ही नहीं चल रहा था कौन सी नोब किधर काम कर रही है, ठीक है ना। तो ये मैंने दोस्तों इसमें डबल वाले लगा दिए हैं, ठीक है ना। ये आप देख सकते हो ये डबल वाले मैंने लगा दिए हैं। अब ये जो नीचे साइड थी, ठीक है ना, ये दोनों साइड के दोस्तों मैंने इन पर ही कह दिए हैं, क्योंकि मैंने डबल वाले पोटेंशियल मीटर इसमें लगाए हैं, ठीक है। तो अभी ये हमारा एकदम ओके कंडीशन में है, आराम से चल रहा है, सब चीज़ कंट्रोल में है, ठीक है ना। दोस्तों इसकी पहले ग्रीन वाली जो ये रेजिस्टेंस भी हिल रही थी, तो ये भी मैंने नीचे से सोल्ड कर दी थी, तो अब ये अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है। अब दोस्तों मैं पावर देकर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मेरे पास कोई पेन ड्राइव वगैरह नहीं है, बस ये फ़ोन है जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं इसे FM मोड पर लगा करके आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ कि अब हमारा ओके कंडीशन में है एम्पलीफायर, ठीक है। ये दोस्तों देखिए 8 seats of Uttar Pradesh, 6 seats of Madhya Pradesh, 5 seats each in Assam. ये दोस्तों देख सकते हो बिल्कुल ओके कंडीशन में चल रहा है, ठीक है ना। वॉल्यूम 3 कंट्रोल seats of वगैरह West सब हो रहा है, Bengal, 2 seats. बेस कम ज़्यादा टेबल वगैरह सब चीज़ कंट्रोल में है, ठीक है। तो दोस्तों यही इसमें प्रॉब्लम थी, बस एक तो इसकी ये जो वाइट वाली रेजिस्टेंस थी हिल रही थी, उसके हिलने की वजह से दोस्तों ये हमारी आवाज़ फट रही थी, ठीक है। बाकी इसमें प्रॉब्लम क्या थी, ये जो हमारे नोब देख रहे हो आप पोटेंशियल मीटर है, ये दोस्तों वॉल्यूम अप डाउन नहीं हो पा रहा था, ठीक है ना। ना ही वॉल्यूम कम हो रहा था ना ही ज़्यादा हो रहा था, ऐसा एक जगह ही बज रहा था, ना ही बेस कंट्रोल हो रही थी ना टेबल। तो हमने क्या किया है, डबल वाले पोटेंशियल मीटर लेकर के लगा दिए हैं, ठीक है। नीचे वाली जो साइड थी इसकी ऊपर ही लगा दिए हैं, क्योंकि हमने डबल वाले पोटेंशियल मीटर लगाए हैं। तो ये अब हमारा एकदम ओके कंडीशन में है, ठीक है ना, देख सकते While हो। Bhuyan said that 106 companies of Central Paramilitary Forces have been deployed. तो दोस्तों अगर आपको भी इस तरह का इलेक्ट्रॉनिक काम आता है तो आप अपने घर पर ही इस तरह का एम्पलीफायर ठीक कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।